एक पिता अपनी छोटी बेटी का हाथ पकड़े खड़ा था। तभी पहाड़ से अचानक गड़गड़ाहट आई। आसमान लाल हो गया और राख बरसने लगी। लोग चीखते हुए भागने लगे, लेकिन पिता रुका। उसने बेटी को गोद में उठाया और सीधे नीचे बहने वाले रास्ते से नहीं भागा। उसने हवा की दिशा देखी और एक पुरानी सिंचाई नहर में उतर गया। सांस लेना मुश्किल था, तो उसने अपनी शर्ट बेटी के चेहरे पर बांध दी। ऊपर से गर्म राख और पत्थर गिरते रहे। घंटों तक दोनों बिना हिले पड़े रहे। अगली सुबह जब राहत दल पहुंचे तो पूरा गांव जल चुका था, लेकिन उसी नहर से एक पिता अपनी बेटी को जिंदा बाहर लेकर निकला, क्योंकि उस रात ताकत नहीं सही फैसला उन्हें बचा ले गया।